इस मंदिर में लगे पत्थरों को थपथपाने से डमरू की आवाज आती है। यह मंदिर हिमाचल प्रदेश के सोलन में स्थित है, जिसे जटोली शिव मंदिर के नाम से जाना जाता है। इस शिव मंदिर को एशिया के सबसे ऊंचे शिव मंदिर के रूप में जाना जाता है, जिसकी ऊंचाई लगभग 111 फुट है। इस मंदिर को लेकर ये मान्यता है कि पौराणिक काल में भगवान शिव यहाँ आए थे और कुछ समय के लिए रहे भी थे। बाद में 1950 के दशक में स्वामी कृष्णानंद परमहंस नाम के एक बाबा यहाँ आए, जिनके मार्गदर्शन पर ही इस मंदिर का निर्माण कार्य शुरू हुआ। साल 1974 में उन्होंने ही इस मंदिर की नींव रखी थी और इस मंदिर को पूरी तरह तैयार होने में करीब 39 साल का समय लगा। इस मंदिर में हर तरफ विभिन्न देवी देवताओं की मूर्तियां स्थापित हैं, जबकि मंदिर के अंदर स्फटिक मणि शिवलिंग स्थापित है। इसके अलावा यहाँ भगवान शिव और माता पार्वती की मूर्तियां भी स्थापित की गई हैं। वहीं मंदिर के ऊपरी छोर पर 11 फुट ऊंचा एक विशाल सोने का कलश भी स्थापित है। इसी तरह की जानकारी के लिए पेज को फॉलो करें।